हेलो एवरीवन, स्वागत है सभी का टाइम्स ड्राइव अड्डा में एक बार फिर से। और आज एक और खास शख्सियत हमारे साथ मौजूद है, मिस्टर मोहन सावरकर, हु इज़ द सीपीओ एंड वाइस प्रेसिडेंट एट टाटा मोटर्स पैसेंजर व्हीकल्स। थैंक यू फॉर जॉइनिंग मिस्टर सावरकर। सो शुरुआत कर्व से। थैंक यू सर। सो कर्व से ही शुरुआत करते हैं। ईवी ऑलरेडी एक्सपीरियंस हम कर चुके हैं, अब आइस वर्जन को एक्सपीरियंस करेंगे। तो अब आइस वर्जन की बात करें तो यहाँ पे अगर कुछ ऐसे फीचर्स जो इसमें टाटा ने इस कर्व में दिए हैं सेगमेंट के हिसाब से, जो आपको लगता है कि सेगमेंट में जो और गाड़ियाँ हैं वहाँ से कुछ और ज़्यादा फीचर्स यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, ओवरऑल डिज़ाइन को लेकर थोड़ा बहुत आप बता पाए तो ठीक है। तो जैसे कि आपने कहा कि ये अभी हमारी नई गाड़ी है, फर्स्ट टाइम वी आर एंटरिंग 4.3 मीटर सेगमेंट। So we have made sure that everything that is required by people who buy a 4.3 meter segment car are present and available in this. So you'll find that the people who come to buy this car normally already have an experience of owning a car. And so when they look at a 4.3 meter car, they are already expecting a very refined car. And that's exactly what you will get in this package. Okay. So it has to be spacious from inside. It has to have the, you know, imposing looks from outside. And all of that is what constitutes when someone wants to upgrade from, let's say, a Nexon to a Curv. So, is everything is available in this car now? In this. And features, ki agar baat kare, andar bhi packaging, jaise ADAS wagera features hain, digital screens di gayi hain. To wahan par kis tarah ka packaging rakha gaya hai, thoda uspe bhi aap bhi. So compared to, let's say, smaller cars, when you come to this, you will find that we have also given ADAS level 2. We have given a 12.2 inch screen. We have given a 500 liter boot volume. And so many other safety features that will really make this car stand apart. It also comes with a 1.2 GDI engine, which is our first GDI engine in this space. And once you drive it, you will of course come back and tell us as to how nice and how powerful it is, how refined it is, and the way we are able to drive with this car in manual and later on when it comes in automatic also. Same way, the diesel engine is an all-new engine, although it is still 1.5 liters, because this segment is fine to drive with a 1.5 liter car engine. And even with that, we have paired a DCA, a dual clutch transmission. And this is the first time that anyone has done a 1.5 diesel with a DCT in India for a long, long, long time. अब सर डिज़ाइन की बात करें तो यहाँ पर कन्वेंशनल जो इस सेगमेंट में डिज़ाइन लैंग्वेज रही है, अभी भी और ब्रांड्स की जो गाड़ियाँ हैं वहाँ पर जो डिज़ाइन लैंग्वेज है, कूपे स्टाइल डिज़ाइन को लाने के पीछे क्या पर्पस था? कंपटीशन के तौर पर देखें तो सिर्फ एक ही ब्रांड है, वो भी नया ब्रांड है जो इस सेगमेंट कंपटीशन के तौर पर देखा जा सकता है, लेकिन उसके अलावा कूपे एसयूवी वाला डिज़ाइन रखने के पीछे किस तरह का फीडबैक आपके पास रहा था, किस तरह की रिसर्च आपके एंड से हुई थी? तो दुनिया भर में आप देखेंगे कि जितनी बड़ी कंपनियाँ हैं और जिनके एसयूवीज हैं मार्केट में, उन सब के पास एक एक कूपे रहता है जो नॉर्मली उस एसयूवी के ऊपर रहता है और उसका प्राइसिंग ज़्यादा होता है। सो इट इज़ कंसिडर्ड एज अ प्रीमियम इवन फॉर दोज कंपनीज, एंड दिस इज समथिंग दैट वॉज नॉट अवेलेबल इन इंडिया फ्रॉम एनी ऑफ अस, एनी ऑफ द ओईएम्स। सो वी थॉट मे बी इट इज़ अ राइट टाइम टू गिव अ टेस्ट ऑफ वॉट अ कूपे शेप कैन डू फॉर यू इन इंडिया। ओके, सो वेन वी डिड दिस, वी ऑल्सो ट्राई टू सॉल्व अ फ्यू प्रॉब्लम्स। फॉर एग्जाम्पल, यू विल नोटिस दैट नॉर्मली अ कूपे इज जस्ट अ टू सीटर, सो बींग एन एसयूवी दैट इज़ नॉट इनफ, सो वी हैव मेड इट 4 सीट्स। And then the boot space also has to be very large. So this is a normal negative from a coupe that we have tried to, you know, take away. So it comes with a standard 500 liter boot space. And if you fold down the rear seats, then it becomes 930 plus. So it solves many problems for people and gives you a vehicle styling that is absolutely new to India. अब वेरिएंट की बात करें, बेस वेरिएंट कल हमने देखा था जो खड़ा था, प्योर प्लस एस जो उसका वेरिएंट है, बाहर से देखने में वो भी काफ़ी हद तक टॉप वेरिएंट की तरह ही लग रहा है। तो वहाँ पर किस तरह की पैकेजिंग बेस वेरिएंट होने के बावजूद भी, क्या आपको लगा था कि यहाँ पर भी ये फीचर्स इस तरह के इंक्लूड करे जाएंगे? तो मे बी वो बेस वेरिएंट वाले जो कस्टमर्स हैं जो हमेशा आफ्टर मार्केट एक्सेसरीज की तरफ भागते हैं, तो वहाँ पर एक्सटीरियर के तौर पर इंटीरियर में जो इंक्लूजन करी गई हैं चीज़ें, तो उसके बारे में अगर आप बता पाए। सो इफ़ यू सी, नॉर्मली पीपल वुड यूज़ द एक्सटीरियर स्टाइलिंग ऑफ द कार ऑल्सो टू इंडिकेट द प्राइस लेवल्स ऑफ द कार। So what we have tried to do is, because people are now graduating to a 4.3 meter mid SUV segment car, so it is worthwhile for them to have all these features as early as possible in the ladder. And that is how you will find that our Pure Plus S has most of the things that would normally be there only in the top end cars.
और अगर रिस्पांस की बात करें, ऑलरेडी महीने भर के आसपास हो गया जब गाड़ी पहली बार सबने हमने भी देखी थी, तो उसके बाद से अभी तक किस तरह का रिस्पांस रहा है, कस्टमर्स शोरूम से किस तरह से आप क्वेरीज वगैरह किस तरह से आ रही हैं, एंड अब जब प्राइसेस वगैरह सब बाहर है तो आगे अगले तीन महीने में व्हाट आर यू एक्सपेक्ट इन टर्म्स ऑफ सेल्स? सो दिस टाइम यू विल सी दैट वी हैव डन इट स्लाइटली डिफरेंटली. वी हैव मेड श्योर दैट द कार्स आर अवेलेबल इन द मार्केट एट द डीलरशिप्स बिफोर वी डिड इवन दिस मीडिया ड्राइव इवेंट. So from that point of view, we have made sure that there is a lot of, let's say, momentum being built in the market for this product, and the number of inquiries are absolutely very nice. We are very sure that this is going to be a very successful product. You know, as you know, that Tata Motors, when it is there in many segments, we would like to be on the podium for all the products, which we are doing. So for this one also, we are expecting that it will reach a podium finish in its segment also. एक क्वेश्चन जो मैंने विवेक से भी जब प्लांट में हम मिले थे तो उनसे पूछा था, तो उसको लेके थोड़ा प्रोग्रेस को लेके किस तरह का फेस चल रहा है. जो सॉफ्टवेयर में कभी कभार कुछ इश्यूज वगैरह कस्टमर्स फेस कर रहे थे, जो हमें भी फीडबैक या क्वेरीज आती थी, तो वो वहाँ पर कितना इंप्रूवमेंट अब देखने को मिला, क्योंकि व्हेन आई एम एक्सपीरियंस द कार राइट नाउ तो थोड़ा बहुत डिफरेंस मेरे को फील हो रहा है, तो वो प्रोग्रेस किस तरह चल रहा है, उस पर किस तरह काम हो रहा है? सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री सच, इवन अ सेलफोन इंडस्ट्री सच, where you normally find that people will bring in a product and then all the glitches keep on getting resolved over a period of time. This is the nature of software industry. So when that software comes in the car also, one can expect a little bit of that to happen. But of course, we are on a journey and we want to make sure that this glitches keep reducing, and you will experience that even in this car, those glitches would have come down substantially from your earlier experience of other cars. अब सीएनजी पर अगर बात करें तो नेक्सॉन का भी सीएनजी एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो आएगा, तो उसका कुछ टाइमलाइन या कब कब तक कस्टमर एक्सपेक्ट कर सकते हैं यहाँ पर, या कर्व में भी वैसा ही कुछ हमें जल्दी देखने को मिलेगा, या अभी इसमें टाइम है? नेक्सॉन सीएनजी तो बहुत जल्दी आने वाला है, तो कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि हम उसके मार्केटिंग के पीछे लग जाएंगे और आपको चलाने के लिए भी गाड़ी मिलेगी थोड़े ही दिन में. और जहाँ तक कि कर्व का सवाल है, इसमें सीएनजी आ सकता है क्या, तो हर पॉसिबिलिटी मौजूद है और हम मार्केट को वॉच करेंगे, और जैसे जैसे हम देखेंगे कि सीएनजी का अवेलेबिलिटी और पॉपुलैरिटी बढ़ेगा, उस तरह से फिर हम गाड़ी में सोच सकते हैं सीएनजी लाने के लिए. एंड कर्व में इस वाले सेगमेंट में अभी अगर बात करें, जैसे आप डीजल का ऑप्शन है, पेट्रोल का ऑप्शन है, एंड ईवी का भी ऑप्शन है, सो पूरी तरह से एक तरह से जो कवर करा गया है सेगमेंट को, या जो फ्यूचरिस्टिक बायर्स हैं, जो ईवी स्पेसिफिक बायर्स हैं, तो वहाँ पर भी वो कस्टमर का इस सेगमेंट में ध्यान रखा गया है. तो पैकेजिंग को लेकर अगर बात करें तो तीनों की, इसको पेट्रोल में भी लाना है, डीजल में लाना है, ईवी में लाना है, सो व्हाट वाज द थॉट प्रोसेस बिहाइंड दैट? सो सी, वी आर सीइंग दैट, यू नो, व्हेन नॉर्मली समवन बाइज अ कार, सो दे बाय द कार फॉर द शेप एंड व्हाट द कार सिग्निफाइज टू देम. हाउएवर, एवरी पर्सनस ड्राइविंग हैबिट्स एंड यू नो ड्राइविंग नीड्स आर डिफरेंट, सो बेस्ड ऑन दिस we are seeing that they would like to have a powertrain of their choice in the car, and that's exactly what we are trying to do. So as you have also noticed, so we have two gasoline engines, one diesel engine. All these three are available in manual and automatic, and the EV is also available in more than one power node and range nodes. Okay, so with this we are trying to make sure that any customer who comes to buy a Curvv will get a Curvv of their choice. And we are seeing that this is working very well for us. Thank you so much, sir, for talking to us. Thank you so much. Nice meeting. Thank you.